إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے ناظم جلسہ حضرت علامہ مولانا قمر عالم صاحب بائیں سائیڈ بیٹھے ہوئے صدر جلسہ جان جلسہ جناب مولانا حافظ و قاری شاہ عالم صاحب اور مولانا فخر عالم صاحب مولانا خالد رضا زنگی پوری صاحب دور و نزدیک سے آئے ہوئے مہمان منڈیرا کے مسلمان عزت ماں پردہ نشیں ماں بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام حضرات ہم کو مولانا قمر عالم صاحب نے تاریخ لکھوایا تھا 26 اکتوبر اشتیاق بھائی آپ ایمانداری سے بتائیے اس وقت اب 26 اکتوبر رہ گیا ہے کہ 27 اکتوبر شروع ہو گیا ہے ہم کو بلائے ہیں 26 میں آپ بیٹھائے ہیں 27 میں آپ لوگ کتنے خوش نصیب ہیں کہ دو دو دن کا جلسہ سن رہے ہیں 26 اکتوبر کا اب ختم تاریخ ختم اب 27 میں اب پھر جلسہ شروع اب یہ 27 کب تک چلے گا اب آپ کا ہم ٹیسٹ لیں گے اس لیے کہ جب مہتاب صاحب کو دیکھا خالد غازی پوری صاحب کو دیکھا ان کا میں سن رہا تھا امام صاحب کا یہ لوگ خوب پڑھے ہیں ایک لوگ یہ لوگ ایک ایک دن کا کھانا کھائے ہیں ہم منڈیرا میں دو ٹائم کھانا کھائے ہیں جتنے آپ کے مہمان ہیں سب لوگ ایک ٹائم کھانا کھائے ہیں لیکن ہم 12 بجے کے آئے ہیں ہاں دن میں بھی کھائے ہیں رات میں بھی کھائے ہیں تو ہم لوگ جو ہے جو لوگ ایک ٹائم کھائے ہیں وہ لوگ تھوڑا سا بھی پڑھ کے چلے جائیں گے تو کام چل جائے گا لیکن ہم دو ٹائم کھائے ہیں تو کھانے کا حق ادا کرنا پڑے گا نا جی کم سے کم 2 گھنٹہ بولیں گے تو کھانے کا حق ادا ہوگا دو ٹائم کھائے ہیں اور وہ اشتیاق بھائی وہ آئٹم کھیائے ہیں وہ آئٹم کھیائے ہیں کہ ابھی تک ہم گنی نہیں پائے ہیں کہ اللہ کیا کیا آئٹم تھا ہاں ماشاء اللہ تو بھائی صاحب انتظام دیکھ کر کے میں بالکل گدگد ہوں ایک دم بنا تیل کا پکوڑی ہو گیا ہوں انتظام دیکھ کر کے اور یہاں کا اخلاق دیکھ کر کے
यहाँ का प्यार देख करके। जब मैं खाना खाने गया इश्तियाक भाई के यहाँ, तो उतना अपने खास दोस्त का भी ख्याल नहीं करेंगे जितना मौलाना लोग का ख्याल कर रहे थे। अरे ये इनके लड़के पूरा गवा पिसवा है और वह पूरा घेरे हुए थे, पूरा घेरे थे वो, जिसे लगा था कि एकदम तैनात, जैसे कोई आर्मी में एकदम सीमा पे एकदम अलर्ट रहता है। हाँ, उस तरह से ये लोग बाप बेटा अलर्ट थे, हाँ, कि कहीं कुछ घटे ना पाए। हाँ, ये इश्क है, ये मोहब्बत है, ये जाम पिलाया है मौलाना शाह आलम साहब ने। क्या बात है कि उलमा की क्या कदर है। मैं मान गया कि भाई माशा अल्लाह, ये तो कह रहे थे दाहिने बाएं दोनों आदमी कह रहे थे कि बहुत गरीब लोग हैं, बहुत गरीब लोग हैं, बहुत गरीब लोग हैं, लेकिन मैं समझ रहा हूँ कि बहुत अमीर लोग हैं, बहुत अमीर लोग हैं, बहुत अमीर लोग। अरे ये जब गरीब लोग इतना आला किस्म का इंतजाम किए हैं, जब गरीब लोग इतना आले पैमाने पर एहतमाम और इंतजाम किए हैं, तो जब ये लोग अमीर हो जाएंगे तो कितना तगड़ा इंतजाम करेंगे। इंशाअल्लाह इंतजाम देख करके तो मैं खुश हूं कि चौकीदारों के लिए चौकी है, चेयरमैन लोगों के लिए कुर्सी है। यहाँ चेयर वाले भी हैं, चौकी वाले भी हैं। चौकीदारों के लिए चौकी बिछा दिया है, चेयरमैन लोगों के लिए कुर्सी लगा दिया है, और जमींदार लोगों के लिए जमीन पर बिछा दिया है। पता चला यहाँ चौकीदार भी हैं, चेयरमैन भी हैं, जमींदार भी हैं, और खड़े होने वाले पहरेदार भी हैं। लेकिन मेरा यकीन बोल रहा है मौलाना कमरे आलम साहब पहलवान, इनसे तो मैक जो है कि डर रहा था। मैक जब ये खींच रहे थे ना, तो इसका पैजामा सरक जाता रहा होगा, ये भी देखता रहा होगा कि किसी से पाला पड़ा है। जब ये कस के खींच रहे थे तो ये बेचारा सोचता होगा कि किससे आज पाला पड़ा है। अल्लाह ताला नजर बस से बचाए। आमीन आमीन, जोर से आमीन कहें, आमीन। लेकिन या अल्लाह अब इससे ज्यादा न मुकाए, खुदा न खास्ता किसी पे भरा जाएंगे तो सही है। अल्लाह ताला खूब ताकत ता फरमाए, मोटाई कम अता है कि नहीं सबको। इन्हीं की तरह मोटे ताजे आदमी थे ना, आम के पेड़ पर चढ़े थे, और तोहरे मौलाना शाह आलम साहब की तरह सिंगल बॉडी के आदमी नीचवा खड़े थे। वो खड़े थे तो कह रहे थे, हे पहलवान तनि एकाद गो आम तोड़ करके हमको भी दीजिए, चटनी खाने का मन कर रहा है। और वो पहलवान जो ही लपक करके पतली डार पर पैर रखे, अरारा के गिर गए नीचे। बोझा बर्दाश्त नहीं कर पाया पेड़, वो डार कमजोर थी और डेढ़ कुंटल के मौलाना भर से बोरा की तरह नीचे आ गए, जैसे गेहूं का बोरा होते हो। अब जो लोग जल्दी से लोग उठा पटा करके पहलवान को अस्पताल में ले गए, इंजेक्शन लगाया डॉक्टर ने। जब होश आवास में हुए पहलवान, तो डॉक्टर से पूछ रहे हैं कि हम ठीक से हैं ना, ए डॉक्टर साहब हम ठीक हैं ना। तो डॉक्टर साहब इनके कान में कह रहे हैं, आप तो ठीक हैं, लेकिन जेकरे ऊपर गिरे हैं वो ठीक नहीं। या अल्लाह मोटाई ऐसे ही रहे, ताकत बढ़ा दे ताकि और नबी की नात पढ़े। क्या बात है, बेशक बेशक बेशक, और खींच करके नबी की नात पढ़े, माशा अल्लाह। अब कितनी देर तक आप चल पाएंगे 27 अक्टूबर में, मैं आपका टेस्ट लूंगा। जानते हैं ना आजकल मलेरिया, टाइफाइड, कोरोना, सब चीज पहले चेक हो रहा है, उसके बाद तो भर्ती ले रहा है। किसी डॉक्टर के पास जाइएगा तो पहले कोरोना टेस्ट लेगा, उसके बाद तब आपका भर्ती लेगा। तो हम भी तकरीर बाद में करेंगे, पहले आपका टेस्ट लेंगे। अब कितनी देर तक आप चल पाएंगे, हम टेस्ट लेंगे।
और एक बार फिर सलाम करेंगे, जैसा आप जवाब देंगे खुद समझ में आ जाएगा यही हमारा टेस्ट होगा। बेशक बेशक, एक बार सलाम करेंगे जैसा जवाब देंगे हम खुद समझ जाएंगे कि 10 मिनट बोले कि 20 मिनट बोले कि 25 मिनट बोले कि धीरे से खसक लें। अस्सलाम वालेकुम। चेयरमैन लोग नहीं जवाब दे रहे हैं, मतलब क्या है? ये लोग भागने के चक्कर में है। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह, दो मरतबे में सही नहीं होता है, तीसरे की मरतबे में पक्का हो जाता है। अस्सलाम वालेकुम। या अल्लाह, मौलाना कमरे आलम साहब से पूछा जाए, महताब आलम कचौचवी से पूछा जाए, चाहे मौलाना शाह आलम साहब से पूछा जाए, चाहे मौलाना फखरे आलम साहब से पूछा जाए, मौलाना खालिद रजा गाजीपुरी से पूछा जाए कि टेस्ट में आप रिपोर्ट क्या लिख रहे हैं, इन लोगों से अगर रिपोर्ट पूछूंगा तो सारे लोग जवाब यही देंगे रिपोर्ट में कि कारी साहब मजमे का जो जवाब मिल रहा है आपके सलाम का वो ये मिल रहा है कि कटे सारी रतिया नाम नबी। रिपोर्ट यही बता रहा है, आपका तेवर यही बता रहा है, सलाम का जवाब आपका यही बता रहा है। ये सारे लोग चाहे चेयरमैन हो, चाहे चौकीदार हो, चाहे जमींदार हो, मर्द हो चाहे मेहरारू हो, क्या बात है, सारे लोग यही जवाब दे करके बताना चाहते हैं कि कटे सारी रतिया नामे नबी में, कटे सारी रतिया नामे नबी में, अजब चाशनी है, अजब चाशनी है कलामे नबी में, कटे सारी रतिया नामे नबी में, कटे सारी रतिया नबी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सरकार की आमद, मुख्तार की आमद, कारी जकीउल्लाह साहब किबला जंगीपुरी। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। कटे सारी रतिया नामे नबी में, और गौस पिया ने मुर्दा जी लाया, गौस पिया ने मुर्दा जी लाया, ख्वाजा ने सागर का पानी सुखाया, गौस पिया ने मुर्दा जी लाया, ख्वाजा ने सागर का पानी सुखाया। अज क्या क्या है खूबी, अज क्या क्या है खूबी, गुलाम नबी में, कटे सारी रतिया नाम नबी में। वाह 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 वाह, नबी की बात करो और खुदा को याद करो, नबी की बात करो और खुदा को याद करो, इसी तरह से बसर आज सारी रात कर, इसी तरह से बसर आज सारी रात करो। और मौलाना साहब से पूछिएगा, चाहे पहलवान से पूछिए, चाहे स्टील बॉडी से पूछिए, ये दोनों साइड स्टील बॉडी है, सिंगल बॉडी के हैं लेकिन बहुत मजबूत हैं, आवाज में बहुत दम है, सुभान अल्लाह। ये सजावट देख करके इनसे पूछिएगा कि जहां अल्लाह उसके रसूल का जिक्र होता है वहां क्या होता है, तो ये लोग जवाब देखें, ये लोग जवाब देंगे कि मुंडेरा गांव की धरती आज नूर में नहाई है, मुंडेरा गांव की धरती आज नूर में नहाई है, मुंडेरा गांव की धरती आज नूर में नहाई है, नूर
आई है रहमतों की सबनम में, रहमतों की सबनम में जिक्र मुस्तफा आई है, रहमतों की बारिश में जिक्र मुस्तफा आई है। मौलाना महताब के चौधरी से पूछिएगा, मौलाना कमरे आलम फखरे आलम से पूछिएगा कि जहाँ अल्लाह उसके रसूल की बात होती है तो ये लोग कहते हैं कि रहमत नूर की बरसात होती है। जहाँ अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बात होती है वही रहमत की बरसात होती है। अरे मुंडेरा के लोगों बड़े आप लोग खुश नसीब हो कि रहमत नूर की बरसात में आप नहा रहे हैं। मुंडेरा गांव की धरती आज नूर में नहाई है, मुंडेरा गांव की धरती आज नूर में नहाई है, नूर में नहाई है रहमतों की बारिश में जिक्र मुस्तफा आई है। जब 12 बजे हम गांव में आए थे तो ये हमको दिखाए थे कि ये जगह यह है कारी साहब, तो 12 बजे दिनवा में बिल्कुल सन्नाटा रहा, लेकिन ये लड़के के इतनी मेहनत से ये सजाए हैं मौलाना कमरे आलम साहब, देखिए मामूली मेहनत किए हैं, मामूली मेहनत से ये महफिल सजी है। या रसूल अल्लाह सजाने वालों के लिए यही दुआ है, कीजिए अता आका दोनों लाल का सदका। या रसूल अल्लाह कीजिए अता आका दोनों लाल का सदका, कीजिए अता आका दोनों लाल का सदका, दोनों लाल का सदका, जिसने आपकी महफिल या रसूल अल्लाह जिसने आपकी महफिल इस तरह सजाई है, जिसने आपकी महफिल इस तरह सजाई है, मुंडेरा गांव की धरती आज नूर में नहाई है, नूर में नहाई है रहमतों की सबनम में जिक्र मुस्तफा आई है। और इस यकीन के साथ मुंडेरा के लोगों ने ये जलसा सजाया है, इस यकीन के साथ कि जश्न सरवरे आलम इस तरह मनाएंगे, जश्न सरवरे आलम इस तरह मनाएंगे, इस तरह मनाएंगे, ये उन्हीं की महफिल है वो जरूर आएंगे, ये उन्हीं की महफिल है। मरहबा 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 या अली या अली। जश्न सरवरे आलम
इस तरह मनाएंगे, इस तरह मनाएंगे, ये उन्हीं की महफिल है, वो जरूर आएंगे। या रसूल अल्लाह, हर गली गुलाबों से इस तरह सजाएंगे, हर गली गुलाबों से इस तरह सजाएंगे, हर गली गुलाबों से इस तरह सजाएंगे, इस तरह सजाएंगे। क्या पता मेरे आका, क्या पता मेरे आका किस गली से आएंगे, क्या पता मेरे आका किस गली से आएंगे। जश्न सरवरे आलम इस तरह मनाएंगे, ये उन्हीं की महफिल है, वो जरूर आएंगे। बारह रबी अव्वल मुताबिक 20 अप्रैल 571 ईस्वी दोशंबे के दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए। ए इश्तियाक भाई, कौन दिन पैदा हुए तन यहाँ पे बताइए। बहुत जबरदस्त खस्सी का गोश्त खिलाए हैं, बहुत तगड़ा तगड़ा आइटम, ही मोटे मोटे केला और मीठा मीठा सेब, लमका रसगुल्ला अलग, गुलका अलग, करियावा अलग, उजर का अलग। कहो मौलाना फकरार, मैं झूठ तो नहीं बोल रहे हैं। तो इश्तियाक सेठ से पूछिएगा तो इश्तियाक भाई यही बताएंगे कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोमवार को पैदा हुए, सुभान अल्लाह। और वक्त कौन था तो सब लोग यही बताएंगे कि भोर वैसमैया रहल दिनवा सोमवार हो, भोर वैसमैया रहल दिनवा सोमवार हो, मक्का में पैदा भइलन मदनी सरकार हो। क्या बात भाई, और धरती चरणवा चूमे झूमे संसार हो, धरती चरणवा चूमे झूमे संसार हो, रहमत की बरसे लागल रिमझिम फोहार हो। अरे भोर वैसमैया रहल दिनवा सोमवार हो, मक्का में पैदा भइलन मदनी सरकार हो, और जन्नत से हूरे आई आमना के द्वार हो, और जन्नत से हूरे आई आमना के द्वार हो, रब के फरिश्ते उतरे, रब के फरिश्ते उतरे 70,000 हो, भोर वैसमैया रहल दिनवा सोमवार हो, मक्का में पैदा भइलन मदनी सरकार हो। और सुनिएगा, मेहराबे काबा झुकल झुकल मीनार हो, 360 बुत रखे गए थे, जब हुजूर पैदा हुए तो सब लोग थुथनिया गए थे। जब सुबह सुबह लोग काबा शरीफ के अंदर जा रहे हैं तो क्या देख रहे हैं कि हमारे खुदा कुल थुथनिया ने हैं। मेहरा बे काबा झुकल झुकल मीनार हो, मेहरा बे काबा झुकल झुकल मीनार हो, बुतवन को दहियों टूटल फूटल कपार हो,
हो रव समैयार दिनवा सोमवार हो मक्का में पैदा भइल मदनी सरकार हो। और दाई हलीमा कहती है कि गम गम पोसीना मोके चमके लीलार हो। मौलाना के हुजूर को नूर हमने खुतबे के बाद पढ़ा है कद जाकुम मिन अल्लाह नूर। कुरान कहता है हुजूर नूर है। अब कोई बशर कहे अपनी तरह बड़ा भाई कहे इश्तियाक भाई तो बस उनसे ये कहिएगा कि ढेर बहस मत कीजिए मुनाजरा मत कीजिए खाली तीन दिन को बढ़िया इन बिना धुली हुई निकाल करके मुनिया के अम्मा के नाक पर रख के टेस्ट कीजिए। घर वाली बहुत वफादार हुई है सड़वाइन बहुत नेक और परहेजगार होंगे तो मुँह में टेढ़ करके रह जाइए और कटकट ही रही है चरचर ही रही है फटफट ही रही है जनरेटर फेर कले वाली रही है कच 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 सुपर फास्ट स्प्रेस चले वाली हुई है तो चप्पल निकलिए और चप्पल निकाल के इतना कस के चप्पल मरी है कि फिर साड़ू भाई मुंडेरा में दिखाई नहीं दी। हमारा पसीना है जो हमारी बीवी भी बर्दाश्त न कर पाए। जिसको आजकल के नए लड़के कहते हैं जाने मन ये कुल बीवी वो कहते हैं जाने मन सारी कमाई एक तरफ अजोरू का भाई एक तरफ मेरा रुकुल कही है कि मौलाना कबरे आलम साहब ऐसा आलम साहब ही बुढ़वा के कब्बू मत बुलाइया कुल वाले का हुआ हम उभर आलिंग नहीं कर रहे हैं बताना चाहते हैं कि देखिए हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बराबरी करने वालों को समझाइए। हमारा पसीना बदबूदार होता है मेरे नबी का पसीना खुशबूदार होता है। आइए हलीमा दाई से पूछा जाए। हलीमा दाई कहती है कि गम गम पसीना मके चमके लीलार हो गम गम पसीना मके चमके लीलार हो दाई हलीमा भैली उन पर नेसार हो भोरव समैयार हलदिनवा सोमवार हो मक्का में पैदा भइल मदनी सरकार हो। हे मौलाना कमरे आलम कबले हमार मुड़िया टेढ़ रही हमार मुड़िया सीधा करा। आप गा करके पढ़िए अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। घटाएं झुककर उड़ती है जब मदीने से सदा ये आती है हर मोमिनों के सीने से मुसलमानों दरूद पढ़ो जरा करीने से हुजूर खुद ही चले आएंगे मदीने से। अब आप सोचेंगे कि नबी का रोजा बहुत दूर है और मुंडेरा बिल्कुल अम्बेडकर नगर में है यहाँ से हम लोग दरूद पढ़ेंगे तो अतरौलिया से हुजूर कैसे सुनेंगे मदीना शरीफ। हम लोग अतरौलिया में हो मंडेरा के डेरा में हो ये डेरा से कैसे सवेरा होगा हमारा दरूद कैसे पहुंचेगा। लेकिन मौलाना महताब साहब से पूछिएगा मौलाना खालिद रजा से पूछिएगा मौलाना शाह आलम साहब से पूछिएगा मौलाना कमरे आलम फखरे आलम साहब से पूछिएगा खालिद रजा गाजीपुरी से पूछिएगा कि हुजूर कैसे सुनेंगे तो ये सब लोग जवाब देंगे कि मेरे कमली वाले का घर तो है मदीने में मेरे कमली वाले का घर तो है मदीने में मेरे कमली वाले का घर तो है मदीने में घर तो है मदीने में हाँ मगर वो रहते हैं मोमिनों के सीने में हाँ मगर वो रहते हैं मोमिनों के सीने में मुस्तफा का याद ऐसा
बस गईल बसीना में, बस गईल बसीना में, दिया बाईया आपन मनवा बा मदीना में, दिया बाईया आपन मनवा बा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्ने मिलादे मुस्तफा, सरकार की आमद, फैजाने मखदूमे सिमना, फैजाने मीर मसूद हमदानी। नारे तकबीर, नारे रिसालत। कौन कहता है दूर रहते हैं, कौन कहता है दूर रहते हैं, बन के आंखों में नूर रहते हैं, मेरे दिल का तवाफ कर जन्नत, मेरे दिल में हुजूर रहते हैं, दूर रहते हैं। वाह, कहां हुए हुजूर, अब बताइए। जितना टावर नजदीक रहता है उतने तगड़ा पावर काम करता है, जियो का लड़के सिम ले रहे थे तो पकड़ ही नहीं रहा था। नाम का जियो, असली में मरो, मरजेंसी में कोई का तबीयत खराब हो तो टावर में काम न करे तो ले दादा मर जाए, जल्दी से फोन लगावे के दादा बीमार है। लगावत लगावत जियो मुआ दे, है कि नहीं, पता चला कि टावर जितना करीब रहता है उतना तगड़ा पावर काम करता है। नबी की मोहब्बत मौलाना कमरे आलम साहब के दिल ही में रहेगा, तब बहनवा से पढ़ेंगे तो सलाम पहुंच जाएगा, कछौछा से पढ़ेंगे तो पहुंच जाएगा, हर जहांगीरगंज नदिया के किनरवा से पढ़ेंगे तो पहुंच जाएगा, खालिद रजा साहब गाजीपुर से पढ़ेंगे तो आम मुंडेरा के डेरा में से पढ़ेंगे तब भी पहुंच जाएगा। बेशक, बेशक। कौन सी जगह उनके आशिकों से खाली है, कौन सी जगह उनके आशिकों से खाली है, हर जगह है परवाने सम्मा है मदीने। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूरुन अल्लाह नूर है, कह दीजिए सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मोहम्मद बशर है, यकीनन बशर है, तो मेराज की सब में क्यों अर्श पर है, लिबासे बशर में है नूरे हकीकत, ये नुक्ता वो है जिससे हम बेखबर हैं। बेशक, सुभान अल्लाह। अरे नबी को अपनी तरह बशर कहने वालों, मेरे नबी ने हजरत जाबिर के घर आधा किलो जौ के आटा में लोहा पे दहन लगा दिया तो इतनी रोटी पकी, इतनी रोटी पकी कि 1600 सहाबा खाके मस्त हो गए, रोटी वैसे के वैसे बची रह गई। क्या बात है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बकरी का बच्चा हजरत जाबिर रजी अल्लाह तआला उन्होंने ज़बह किया था, सालन में मेरे नबी लोहा बे दहन डाल दे रहे हैं, 1600 सहाबा खा करके मस्त हो गए, बोटी घटी नहीं, न रोटी घटी न बोटी घटी। ए नबी को अपनी तरफ बशर कहने वालों, जरा अपने घर में भी खसी का गोश्त पका के तनी थूक के देखो, मेरा रू अगर देख लेगी तो ऊ हड़िया मरिए, थोड़ा खराब हो जाइए। और इश्तिया भाई सही है कि नहीं, बहुत नेक परहेजगार रहेगी तो बर्दाश्त रह जाएगी, नहीं तो अगर रोटी में उथुआ में थूकते हुए देख ले बेलना दे बेलना मार के ला दे, कहे के रोटी में थूकत है गुड़वा का बा, और नहीं तो तुरंत नैयर फूल कर दिए मंत्री जी, कहे के अब्बा गुड्डू का अब्बा खाना में थूका था, मैं बोल डरवा में ला रही हूं अल्लाह कसम, मैं यो ला रहा हूं, अरे बाप रे बाप, गुस्सा में थूका था रोटियों में। नबी को बशर कहो तो जरा सोच समझ लो, जंगे खैबर है, फतह नहीं हो रही है, मेरे नबी ने अली को बुलाया, मेरे नबी ने हजरत अली को बुलाया, लोगों ने कहा या रसूलल्लाह आशोबे चश्म से परेशान है मौला अली, मेरे नबी ने फरमाया बुलाया जाए, हजरत अली आंख पकड़े हुए आ रहे हैं, बहुत दर्द है या रसूलल्लाह आंख में, आंख खुल नहीं रही है, लाल लाल एकदम आंख से पानी गिर रहा है या रसूलल्लाह, मेरे नबी ने सीतापुर अस्पताल में नहीं भेजा, अली के लिए सुरमा नहीं लगाया, अली के लिए कोई काजल नहीं मंगवाया, मेरे नबी हकीमों के हकीम है, तबीबों के तबीब है, वमार सरना का इल्ला रहमतल्लिल आलमीन है। ऐ नबी को अपनी तरफ बशर करने वालों, होश की दवा खा लो, मेरे नबी ने अपना लोहा बे दहन लगा दिया, आंख ठीक हो गई,
जो लोग नबी को अपनी तरफ बसर करते हैं, इश्तियाक भाई हेर देखा और मत देखा, हम तो वही के मानी थे ये कि बहुत तगड़ा खाना किया है। क्या बात है। मैं बहुत गदगद हूँ इनके व्यवहार से, अखलाक से, इसलिए कि मेरे नबी ने अखलाक ही के जरिए इस्लाम फैलाया है। जब हमारा अखलाक ठीक हो जाएगा ना, तब पूरा काम हल हो जाएगा। क्या मेरे नबी ने बुढ़िया की गठरी उठाने से पहले पूछा नहीं था कि तू हिंदू है कि मुसलमान है रे बुढ़िया। मेरे नबी ने हिंदू मुसलमान नहीं देखा था। ए लोगो, ए मुंडेरा के हिंदू मुसलमान हो, पहले हिंदू मुसलमान बाद में बनना, पहले इंसान बनना। क्या बात भाई, सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह, वाह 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 वाह। हिंदू मुसलमान बाद में बनिए, पहले इंसान बनिए। मेरे नबी ने इंसान समझ करके बुढ़िया की मदद की। बेशक बेशक। बुढ़िया क्या कर रही थी? बुढ़िया ने सोचा कि मजदूर मिल गया, सामान ढोने लगे सरकार। अब बुढ़िया पीछे पीछे बरबर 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 आ रही थी, कर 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 आ रही थी, यानी हुजूर को गालियां दे रही थी, हुजूर को गालियां दे रही थी। मुझे उम्मीद है कि अगर ऐसा मुंडेरा का कोई हिंदू मुसलमान का लड़का रहता जवान, तो वह गठरिया बुढ़िया के कपार पर पटक देता और नटैया दबा करके इश्तियाक भाई के दरवाजा पर जो नहरिया है वही नहरिया में ढकेल देता। लेकिन मेरे नबी का अखलाक देखो, व्यवहार देखो। अरे दुनिया वालों जो कहते हो कि मेरे नबी ने तलवार के जरिए, ख्वाजा गरीब नवाज ने हिंदुस्तान में तलवार के जरिए इस्लाम फैलाया, ये गलत है, ये गलत है, ये गलत है। हर जुल्म के बदले में आका ने दुआएं दी, हर जुल्म के बदले में आका ने दुआएं दी, आका ने दुआएं दी। अखलाक से फैला है इस्लाम मदीने में, अखलाक से फैला है इस्लाम मदीने में। मैं पूछना चाहता हूँ इश्तियाक सेठ से, इनसे पूछना चाहता हूँ कि आप बताइए, जो लोग नबी की बराबरी करते हैं, अगर उनके घर वाली का आंख गड़बड़ा जाए और वो माँ अपन थूक लगा दें, तो हमको उम्मीद है कि जो नो खिया रही है वो खत्म हो जाएगी। हमारे थूक का आलम ये है। लेकिन मेरे नबी जहाँ लोहावे दहन लगा दें, सीतापुर अस्पताल फेल हो जाए, बड़े बड़े डॉक्टर MBBS के फेल हो जाए, वो मेरे नबी की शान है। कह दो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गालियां सुन रहे हैं, मुस्कुराए चले जा रहे हैं, बुढ़िया नहीं समझ रही है कि यही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। जब जगह पे सामान नबी ने उतार दिया, उसके बाद बुढ़िया पैसा देने लगी, तो मेरे नबी ने फरमाया कि मैं मजदूरी नहीं लूंगा, और कौनो बोझा ढोना हो तो बताइए, बोझा ढो दूंगा। तो वो कहने लगी कि आप बड़े दयालु लग रहे हैं, बड़े भोले भाले लग रहे हैं, आपका चेहरा तो ऐसा चेहरा लग रहा है कि खुदा ने क्या बनाई मोहनी सूरत मोहम्मद की, खुदा ने क्या बनाई मोहनी सूरत मोहम्मद की, हुआ शैदा के जिसने देख ली सूरत मोहम्मद की, हुआ शैदा के जिसने देख ली। मरहबा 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 या रसूलल्लाह, सुभान अल्लाह सुभान, मरहबा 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 इल्लल्लाह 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 या अली। वाह भाई वाह, जिंदाबाद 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 या अली या अली। ज़ैफ़ा कहने लगी इनकी, आपका चेहरा बड़ा खूबसूरत लग रहा है, आपका व्यवहार बड़ा अच्छा लग रहा है, आप पैसा नहीं ले रहे हैं तो एगो बात बता रही हूँ। तो आप फरमाते हैं, सरकार फरमाते हैं, कहिए चच्ची क्या बात बताना चाहती हैं। तो कहे लगी इनकी, सबके चक्कर में पड़िया, अब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चक्कर में कबहू मत पड़िया।
तो सरकार मुस्कुरा दिए, कह दीजिए सुभान अल्लाह। सरकारे के बारे में कह रही है लेकिन पहचान नहीं रही थी, कह रही है कि सबके चक्कर में पड़ी आए ललऊ, बड़े भोले भाले लग रहे हैं, बहुत सुंदर लग रहे हैं, बहुत खूबसूरत लग रहे हैं, बहुत सीधे साधे लग रहे हैं, आपका व्यवहार बड़ा अच्छा लग रहा है, आपका अखलाक बड़ा अच्छा लग रहा है। मैं तो बहुत अच्छी बात बता रही हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चक्कर में कबो मत पड़िया, उन्हीं के डर से मैं सामान लेके भागत हूँ, उन्हीं के डर से कि मोरे ऊपर कहीं निगाह न पड़ जाए उनकी। हाँ महाज अल्लाह, इतने बड़े मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जादूगर है कि जेकरे ऊपर एक बार देख देते हैं उन्हीं का दीवाना हो जाता है, कलमा पढ़ लेता है, कुरान पढ़ लेता है, इस्लाम कबूल कर लेता है। सर सामान लेकर के मैं अपन जान लगा के भागत हूँ मक्का शहर से कि कहीं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भेंट ना हो जाए, कहीं उनसे मुलाकात ना हो जाए। तो हमारे सरकार मुस्कुराए हैं, हम लोग रहते तो दो चार भूसा मारते कि जौनों दांत रहे पेट में चल जाए। हम सामानों ढोते ही हम क्या वही लग रहे थे, क्या बात है हमारी सरकार, क्या प्यारा अखलाक दिया मेरे नबी ने, हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा दिए। जब मुस्कुराए हैं तो बूढ़ी पूछे लगी इनकी, बताइए हम इतनी अच्छी बात आपको बता रहे हैं और आप मुस्कुरा रहे हैं। तो हमारे नबी फरमाते हैं कि चच्ची ए ज़ईफा, जितनी देर से गाली दे रही हो ना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, मेरा ही नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हैरत में पड़ गई ज़ईफा, आप ही हैं? कहाँ आप ही हैं, मैं ही हूँ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कहा अब्दुल्लाह के बेटे आप हैं? कहाँ, खाना काबा के मुतवल्ली अब्दुल मुतलिक के पोते आप ही हैं? कहाँ, हलीमा के राज दुलारे आप ही हैं? कहाँ, आमिना के लाल आप ही हैं? कहाँ, अरे अबू तालिब के भतीजे आप ही हैं? कहाँ। तब सोचने लगी और रोने लगी, झरझर झरझर आंसू गिरने लगे, ज़ईफा का झरझर झरझर आंसू गिरने लगा और रो रो करके सरकार की बारगाह में कहने लगी कि माथे पे गठरी रख के दिया पहुंचाई, माथे पे गठरी रख के दिया पहुंचाई और नाम मोहम्मद सुन के बूढ़ी घबराई, माथे पे गठरी रख के दिया पहुंचाई और नाम मोहम्मद सुन के बूढ़ी घबराई कि कलमा पढ़ाई सरकार, कलमा पढ़ाई सरकार, जिया है बेकरार शाहे मदनी, शाहे मदनी आका मक्की मदनी, तै बाबू लाला सरकार, जिया है बेकरार शाहे मदनी। कह दीजिए सुभान अल्लाह। बताइए हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लुआबे धन में कितनी बरकत है। गारे सौर आपने देखा है कि नहीं, 5,000 फुट है। हम 2013 में हज करने गए, फिर 18 में उमरा करने गए, लेकिन दोनों मरतबा हिम्मत नहीं पड़ी चढ़ने की, बड़ी बुलंदी पर है। हिजरत की रात है, मेरे नबी को कांधे पे ले करके हजरत सिद्दीक अकबर 5,000 फुट ऊंचाई पे चढ़ गए। सुभान अल्लाह, कैसे सरकार को लेकर के बोझा लेकर के बारे नबूवत बर्दाश्त कर रहे हैं सिद्दीक अकबर। हजरत सिद्दीक बस जिस गार में गए हैं तो सांप ने दर्शा है कि नहीं, वाकया तवील है लेकिन मैं जल्दी से जल्दी 1 बजे तक खत्म करना चाहता हूं, वरना बहुत देर तक अगर बोलूंगा बाद में लोग हमारा नाम सुन के गाली देंगे, कहेंगे कि बाप रे बाप, बुढ़वा के तरीके ख्याल नहीं थे कि हाँ मतलब ये कि कै बज रहा है। बाद में कोई बुलाएगा कि हमको गाली देगा, होशियार सावधान, मैं जल्दी से 1 बजे तक खत्म करना चाहता हूँ। जरा सा जोर से कहिए सुभान अल्लाह। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यार हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु को सांप ने डसा कि नहीं, ईमानदारी से बताइए मेरे नबी ने कौन इलाज किया? जहां सांप डसा था सिद्दीक अकबर को, जहर की सुई लगाए थे, अस्पताल में लेके गए थे, बड़ा पुराना सांप था, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोआबे दहन लगा दिया
जहर खत्म हो गया। ऐ नबी को अपनी तरफ बसर कहने वालों, तनी मामूली फूड़िया फूलती अगर घरवाली का हो जाए तो तनी थूक लगा के देखो, फुंसी से भुकंदर हो जाएगा, भड़का फोड़ा हो जाएगा। लेकिन हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशर है, लेकिन हमारी तरह बशर नहीं है। अरे अपने जैसा बशर कहने वालो, अरे अपने जैसा बशर कहने वालो, जरा मेरे आका की अजमत तो देखो, जरा मेरे आका की अजमत तो देखो। फलक से फरिश्ते कदम चूमने को, फलक से फरिश्ते कदम चूमने को, झुकाए हुए सर चले आ रहे हैं। मचा शोर मके की गलियों में हर सू, मचा शोर मके की गलियों में हर सू, हलीमा के दिल पर चले आ रहे हैं, हलीमा के दिल पर चले आ रहे हैं। मुबारक हो भी आमना तेरे घर में, मुबारक हो भी आमना तेरे घर में, वो महबूबे दावर चले आ रहे। खुदा देने वाला और नबी लेने वाले, खुदा और नबी लेने वाले, वो कितना दिया ये तो अल्लाह ही जाने, वो कितना दिया ये तो अल्लाह ही जाने। वो बांटेंगे फिर भी कमी कुछ न होगी, वो बांटेंगे फिर भी कमी कुछ न होगी। लिए इतना डॉलर चले आ रहे हैं, लिए इतना डॉलर चले आ रहे हैं। मचा शोर मके की गलियों में हर सू, हलीमा के दिल पर चले आ रहे हैं, आ रहे हैं तो नूर लला नूर बनकर कर आ रहे हैं। मेरे नबी वो नूर हैं कि इनकी जाते मुबारक से जिसने निस्बत कर लिया वो भी मेरे नबी चमके हैं, तो निस्बत वाले भी चमक गए हैं। आप कहेंगे कारी जकीउल्लाह जरा बता दो, मैं कहूंगा मेरे नबी जब चमके हैं तो सिद्दीक अकबर सदाकत में चमक गए, फारूक आजम अदालत में चमक गए, उस्मान गनी सखावत में चमक गए, मौला अली शुजाअत में चमक गए, हसन हुसैन शहादत में चमक गए, इमाम आजम इमामत में चमक गए, गौसे आजम करामत में चमक गए, हिंदुस्तान के राजा हम सब के ख्वाजा विलायत में चमक गए। तो आला हजरत बरेली से बोल पड़े कि चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। या रसूल अल्लाह, बरसता नहीं देख कर अबरे रहमा, बदों पर भी बरसा दे बरसाने वाले। मेरे नबी लाजवाब है और लाजवाब नबी का दामन जिसने पकड़ लिया वो सब के सब लाजवाब हो गए। आप कहेंगे कारी जकीउल्लाह गाजी पूरी साबित कर दो, मैं कहूंगा मेरे सिद्दीक अकबर आए हैं, सिद्दीक अकबर सदाकत में लाजवाब, फारूक आजम अदालत में लाजवाब, उस्मान गनी सखावत में लाजवाब, मौला अली शुजात में लाजवाब, हसन हुसैन शहादत में लाजवाब, इमाम आजम इमामत में लाजवाब, गौसे आजम करामत में लाजवाब, हिंदुस्तान के राजा हम सब के राजा विलायत में लाजवाब। तो अनवर फरोखावादी कहने लगे, नबी का हुस्न कहां और आफताब कहां, मेरे हुजूर का चेहरा कहां, गुलाब कहां। ये सब मिसालें हैं लेकिन बहुत ही मामूली, वो लाजवाब है उनका कोई जवाब। वाह वाह वाह।